إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ہر طرح کی تعریف اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا ہے جو سارے جہان کا اکیلا خالق ہے, مالک ہے, حاکم ہے, رازق ہے, جس کے ہاتھ میں پوری دنیا کی بادشاہت ہے اور جو اپنے عرش پر ہوتے ہوئے پوری کائنات کا نظام چلا رہا ہے. بعدہو اس کے تمام نبیوں اور رسولوں پر درود و سلام نازل ہوں, خصوصاً آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر, جو آخری نبی, آخری رسول, آخری پیغمبر بنا کر اس دنیا کے لیے بھیجے گئے اور جن کے بعد اب قیامت تک کوئی نبی آنے والا نہیں ہے. محترم حاضرین, آج رمضان کی 27 تاریخ ہے, یعنی رمضان بڑی تیزی کے ساتھ اختتام کو پہنچ رہا ہے. یہ رحمت و برکت کا مہینہ تھا, نیکیوں کا موسم بہار تھا. یقیناً وہ لوگ خوش نصیب ہیں جنہوں نے اس مہینے سے خوب فائدہ اٹھایا, وہ بد نصیب ہیں جنہوں نے رمضان کا مہینہ تو پایا لیکن اپنے گناہوں کی بخشش نہیں کرا سکے. رمضان میں بہت سارے کام کیے جاتے ہیں اور مختلف دروس اور خطبات میں آپ نے ان کو سماعت فرمایا. رمضان میں ایک اہم کام اپنے گناہوں سے توبہ ہے. پچھلے دنوں ہمارے بہت سارے ساتھی ہم سے رخصت ہو گئے. اللہ نے ہمارے اوپر احسان کیا, ایک رمضان پھر دیا. ہم میں سے کوئی شخص یہ یقین کے ساتھ نہیں کہہ سکتا ہے کہ اسے اگلا رمضان پھر ملے گا. ممکن ہے کہ یہ ہماری زندگی کا آخری رمضان ہو, اس لیے ہمیں اللہ کو راضی کرنے کے لیے کوئی بھی موقع ہاتھ سے نہیں جانے دینا چاہیے. کبھی بھی توبہ کریں, اللہ توبہ کو قبول کرتا ہے,
लेकिन कुछ अवकात कुछ घड़ियाँ ऐसी होती हैं कि उसमें तौबा की कबूलियत के इम्कानात ज़्यादा होते हैं, जैसे रमज़ान का महीना है। रमज़ान के महीने में अल्लाह ताला बहुत सारे लोगों को जहन्नम से आज़ाद करता है, लोगों के तौबा को कबूल करता है, लेकिन बहुत सारे बदनसीब हैं इस मुक़दस महीने में भी उनको तौबा की तौफीक नहीं होती। तौबा व इस्तग़फ़ार अल्लाह को बहुत पसंद है। अल्लाह तबारक व ताला ने क़ुरान मजीद में बार बार मुतअद्दिद मकामात पर मोमिनों को ये हुक्म दिया है कि वो तौबा और इस्तग़फ़ार का अहतमाम करें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कायनात के इमाम हैं, आप सबसे अफजल हैं, सबसे बेहतर हैं, इसके बावजूद भी अल्लाह ताला ने हमारे नबी को भी हुक्म दिया कि आप तौबा और इस्तग़फ़ार का अहतमाम करें। चुनांचे अल्लाह ताला ने एक मकाम पर फरमाया, वस्तग़फिरल्लाह इन्नल्लाह काना गफूरर रहीमा। हमारे नबी को मुखातब करके अल्लाह ने फरमाया, आप अल्लाह से इस्तग़फ़ार तलब कीजिए, बेशक अल्लाह ताला बख्शने वाला है, रहम करने वाला है। हम सोचते हैं कि वो शख्स तौबा करता है जो गुनाह करता है, जो गलतियाँ करता है। तौबा और इस्तग़फ़ार के लिए गुनाह शर्त नहीं है। हर इंसान को तौबा और इस्तग़फ़ार करना चाहिए। तौबा और इस्तग़फ़ार करने से बंदा अल्लाह का महबूब हो जाता है, अल्लाह से करीब हो जाता है। अल्लाह ताला ने फरमाया, वल असर इज़ा जाअ नसरुल्लाह वल फतह व रअयतन नास यदखुलूना फी दीनिल्लाह अफवाजा फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वस्तग़फिरहु इन्नहु काना तव्वाबा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया कि जब अल्लाह की मदद आ जाए, अल्लाह की फतह आ जाए और तुम देखो कि लोग फौज दर फौज इस्लाम में दाखिल हो रहे हैं, फसब्बिह बिहम्द रब्बिका, तो अपने रब के हम्द की तस्बीह बयान करो। वस्तग़फिरहु इन्नहु काना तव्वाबा, और अल्लाह से इस्तग़फ़ार तलब करो, बेशक वो तौबा को कबूल करने वाला है। इस आयत की रोशनी में मुफस्सरीन ने लिखा है कि वो आदमी जो तबई उम्र को पहुंच जाए, 50-60 के ऊपर पहुंच जाए, उसको तौबा और इस्तग़फ़ार का अहतमाम ज़्यादा करना चाहिए। हर आदमी को तौबा इस्तग़फ़ार करना है, लेकिन जो लोग 50-60 के ऊपर हो चुके हैं, बुढ़ापे के आसार नुमाया हो चुके हैं, उनको कसरत से तौबा और इस्तग़फ़ार करना चाहिए। इसलिए खुसूसी तौर पर बुज़ुर्गों के लिए और अमूमी तौर पर तमाम इंसानों के लिए ये तौबा और इस्तग़फ़ार का मौका है। अल्लाह से तौबा करें, इस्तग़फ़ार करें, यकीनन अल्लाह ताला गुनाहों को माफ़ करने वाला। मोमिनों को भी अल्लाह ने यही हुक्म दिया कि वो भी तौबा करें। अल्लाह ने फरमाया, तूबु इलल्लाहि जमीअन अय्युहल मोमिनून लअल्लकुम तुफ्लिहून। ऐ मोमिनों, तुम सब अल्लाह के हुजूर तौबा करो। लअल्लकुम तुफ्लिहून, ताकि तुम कामयाब हो जाओ। हमारी कामयाबी तौबा करने में है, हमारी कामयाबी इस्तग़फ़ार करने में। जितना ज़्यादा हम तौबा और इस्तग़फ़ार का अहतमाम करेंगे, उतने ही ज़्यादा हम कामयाब होंगे। बहुत सारे लोग इन मुक़दस घड़ियों को यूं ही गवा देते हैं, तौबा की तौफीक नहीं होती है, इस्तग़फ़ार की तौफीक नहीं होती है। हमें कसरत से तौबा और इस्तग़फ़ार का अहतमाम करना चाहिए। एक और मकाम पर अल्लाह ने फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनु तूबू इलल्लाहि तौबतन नसूहा। ऐ ईमान वालो, अल्लाह के हुजूर तौबा करो, खालिस तौबा करो। असा रब्बुकुम अन युकफ्फिर अनकुम सय्यातिकुम, अल्लाह ताला तुम्हारे गुनाहों को माफ़ कर देगा। तौबा करने से गुनाह माफ़ हो जाते हैं। वयुदखिलकुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार, और तुमको ऐसी जन्नत में दाखिल करेगा जिसकी नीचे नहरें जारी हैं। तौबा करने से गुनाह माफ़ होते हैं, तौबा करने से जन्नत मिलती है। ये मुक़दस महीना गुज़र रहा है, 2 या 3 दिन बाकी रह गए हैं, कहीं ऐसा ना हो हम गफलत के शिकार हो जाएं और तौबा और इस्तग़फ़ार न कर सकें और ये महीना हमसे रुख़सत हो जाए। जो भी घड़ियाँ बाकी हैं, इनमें कसरत से तौबा और इस्तग़फ़ार करें, अल्लाह से रोएं, गिड़गिड़ाएँ, अपने गुनाहों की माफ़ी मांगें। यकीनन अल्लाह तबारक व तआला गुनाहों को माफ़ करने वाला है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी यही हुक्म दिया। आपने फरमाया, या अय्युहन नास तूबू इला रब्बिकुम, ऐ लोगो अपने परवरदिगार के हुजूर तौबा करो। फवल्लाही इन्नी ला अतूबु इलल्लाही अज़्ज़ा वजल्ला फिल यौमि 100 मर्रा,
अल्लाह की कसम, मैं दिन में 100 से ज़्यादा मर्तबा अल्लाह के हुजूर तौबा करता हूँ। कौन कह रहा है? अल्लाह के नबी कह रहे हैं। अल्लाह के नबी एक दिन में 100 से ज़्यादा मर्तबा अल्लाह से तौबा करते थे, 100 से ज़्यादा मर्तबा अल्लाह से इस्तग़फ़ार करते थे। हमें तौबा की तौफीक नहीं होती है, ये भी बदनसीबी है। अल्लाह ताला किसी से नाराज़ होता है तो उसको तौबा की तौफीक नहीं देता, तौबा की तौफीक को छीन लेता। कितने लोग हैं गुनाहों में डूबे हुए हैं, सुबह से शाम तक हमसे गुनाह होते हैं लेकिन हमें तौबा की तौफीक नहीं होती, ये बदनसीबी है, ये अल्लाह का अज़ाब है। हमें चाहिए कि हम अल्लाह की रहमत के करीब हों और ज़्यादा से ज़्यादा तौबा और इस्तग़फ़ार का एहतमाम करें। अल्लाह ने एक और मकाम पर फरमाया, अलम यअलमू अन्नल्लाह हुवा यक़बलु तौबा, क्या उन लोगों को ये बात नहीं मालूम है कि अल्लाह ताला तौबा को कबूल करता है, अन इबादिही अपने बंदों की तौबा को, वह याखुज़ुस सदक़ात और सदक़ात को कबूल करता है, इन्नल्लाह हुवा तव्वाबुर रहीम, बेशक अल्लाह ताला बहुत ज़्यादा तौबा कबूल करने वाला है और बहुत ज़्यादा रहम करने वाला है। एक और मकाम पर फरमाया, हुवल्लज़ी यक़बलु तौबता अन इबादिही, वही अल्लाह है जो अपने बंदों के तौबा को कबूल करता है, वह याफ़ू अनिस सय्यिआत और उसके गुनाहों को माफ़ कर देता है, वह यअलमु मा तफ़अलून और जो कुछ भी तुम कर रहे हो अल्लाह को सब मालूम। बहुत सारे लोग ये सोचते हैं कि हमारे गुनाह बहुत ज़्यादा हैं और गुनाहों की कसरत की वजह से शैतान उनको भटकाता है, कहता है तुम्हारे गुनाह इतने ज़्यादा हैं अल्लाह तुम्हारे तौबा को कबूल नहीं करेगा, अब तुम तौबा करके क्या करोगे। बहुत सारे लोगों को हमने कहते हुए सुना, कहते हैं 70 चूहा खा के बिल्ली हज को चली, 70 नहीं 700 भी खा ले हज को जाएगी तो अल्लाह माफ़ करेगा। ये सब बेकार की कहानियाँ हैं, इन सब बातों की तरफ ध्यान न दें। इंसान कितना भी गुनाह कर ले अगर अल्लाह के हुजूर सच्चे दिल से तौबा करता है तो यकीनन अल्लाह उसके तौबा को कबूल करता है, ये अल्लाह का वादा है। अल्लाह ताला ने ऐलान किया, कुल या इबादी अल्लज़ीना असरफू अला अन्फुसहिम, ऐ नबी ऐलान कर दीजिए कि ऐ मेरे बंदो, जिन लोगों ने अपने नफ्स पर बहुत ज़्यादा जुल्म कर लिया, असरफ कहते हैं बहुत ज़्यादा हद से ज़्यादा, कुल या इबादी अल्लज़ीना असरफू अला अन्फुसहिम, ऐ मेरे बंदो जिन्होंने अपने नफ्स पर बहुत ज़्यादा जुल्म कर लिया है, ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह, अल्लाह की रहमत से मायूस ना हूँ, इन्नल्लाह यग़फिरु ज़ुनूब जमीया, अल्लाह ताला तमाम गुनाहों को माफ़ कर देगा, इन्नहु हुवल गफूरुर रहीम, बेशक वो बख्शने वाला है माफ़ करने वाला है। हमारे गुनाह कितने भी ज़्यादा हों, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस, हदीस कुदसी है, अल्लाह ताला फरमाता है, अगर मेरा बंदा आसमान की बुलंदियों के बराबर गुनाह लेकर आता है और वो मुझसे तौबा करता है, शिर्क नहीं किया है, तो मेरा वादा है मैं आसमान की बुलंदियों के बराबर रहमत लेकर आऊँगा। हो सकता है आपके गुनाह ज़्यादा हों, हो सकता है हमारे गुनाह ज़्यादा हों, लेकिन हमारे गुनाह और आपके गुनाह अल्लाह की रहमत से ज़्यादा नहीं है। इसलिए इस मौके का फ़ायदा उठाएँ, कसरत से तौबा और इस्तग़फ़ार का अहतमाम करें। इस आयत की शान नज़ूल में मुफस्सिरीन ने लिखा है, बहुत सारे मुसलमान सहाबा जब वो मुसलमान हुए तो उन्होंने अपनी पुरानी ज़िंदगी को याद किया, ज़माने जाहिलियत को याद किया, कहा ऐ अल्लाह के रसूल, हमने जाहिलियत के ज़माने बहुत जुल्म किया, कत्ल किया, खूनरेज़ी फैलाई, गारतगरी की, बहुत बड़े बड़े गुनाह किए, तो क्या अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ कर देगा? अल्लाह ताला ने आयत उतारी, ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह, अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो। यहाँ ये भी मालूम हुआ कि हालात कितने भी ख़राब हों हमें रब की रहमत से मायूस नहीं होना चाहिए। आज हालात बहुत ख़राब हो चुके हैं, माहौल बहुत बिगड़ चुका है, बहुत सारे लोग परेशान हो जाते हैं। मेरे भाइयों, परेशान होने से हालात नहीं बदलते हैं, तौबा करने से हालात बदलते हैं। बहुत सारे लोग अल्लाह की रहमत से नाउम्मीद हो जाते हैं, कहते हैं हम ये वतन छोड़ देंगे, हम ये मुल्क छोड़ देंगे, अब यहाँ रह करके क्या फ़ायदा। नहीं मेरे भाइयों, यकीनन हर रात के बाद सुबह होती है, हर गमी के बाद खुशी होती है। अल्लाह की रहमत से मायूसी कुफ्र है,
अल्लाह के वास्ते अपने दिलों से मायूसी को निकाल दें, यकीनन अल्लाह ताला हमारी दुआओं को कबूल करेगा, यकीनन बेहतरीन माहौल होगा, यकीनन अमन और शांति का माहौल होगा। ऐसा नहीं है, ये मुसीबत की घड़ियां हमेशा रहेंगी, ये मुसीबत की घड़ियां ख़त्म हो जाएंगी, ये आलाम व मसाइब दूर होंगे, अल्लाह ताला फिर पुरफिजा पुर और पुर बेहतरीन माहौल में, पुरअमन माहौल में ज़िंदगी गुजारने का मौका देगा। लेकिन मसला ये है कि हमने अल्लाह से अपने रिश्ते को तोड़ दिया है, हम अपनी सियासत से, हम अपनी सोच से, हम अपनी तदबीर से हालात को बदलना चाहते हैं। नहीं मेरे भाइयों, हालात का मालिक अल्लाह है, मुल्क का मालिक अल्लाह है, अल्लाह जो चाहता है करता है। अल्लाह की तरफ रुजू हो, अल्लाह की तरफ लौटो, अल्लाह से इस्तिग़फ़ार करो, यकीनन अल्लाह हालात को बदलने वाला है, अल्लाह मुसीबतों को दूर करने वाला है। हमारा हाल ये है कि हम अल्लाह से करीब नहीं होते हैं, हमारा हाल ये है कि हम रब से जुड़ना नहीं चाहते हैं। मेरे भाइयों, अगर हम चाहते हैं कि हमारा रब हमारे लिए अच्छा माहौल पैदा करे, तो हमें अपने रब से रिश्ता मजबूत करना होगा। अल्लाह ने फरमाया, वमन यअमल सुअन औ यज़लिम नफ्सह, जो शख्स गुनाह का काम करता है या अपने नफ्स पर जुल्म करता है, थुम्मा यस्तग़फिरुल्लाह, फिर वो अल्लाह से इस्तग़फार करता है, यजिदिल्लाह गफूर रहीमा, तो अल्लाह को बख्शने वाला पाएगा, रहम करने वाला पाएगा। अल्लाह बुलाता है, आओ अल्लाह की तरफ, अल्लाह पुकारता है, आओ अल्लाह की तरफ। अल्लाह के घर के दरवाजे खुले हैं, अल्लाह के घर के दरवाजे खुले हैं, आओ अल्लाह के घर में और उठाओ अपने हाथों को अल्लाह की तरफ। यकीनन अल्लाह ताला हमारी दुआओं को कबूल करेगा, यकीनन अल्लाह हमारे तौबा को कबूल करेगा। और मेरे भाइयों, याद रखो, अगर हमने रब की नाफरमानी की, हमने रब की तरफ रुजू नहीं किया, तो ऐन मुमकिन है जिस तरह पिछले सालों में, पिछले दिनों में हम तौबा करना चाहते थे लेकिन मस्जिदों के दरवाजे हमारे लिए बंद हो गए थे। कितने महीनों तक हमने मस्जिदों में नमाजें नहीं पढ़ी, हमने जुमा पढ़ने का मौका नहीं मिला, हमारी ईदें भी घरों में गुजरी। अल्लाह न करे फिर वो दिन आ जाए कि हमारे लिए रहमतों के दरवाजे बंद हो जाएं, अल्लाह न करे हमारे लिए मस्जिदों के दरवाजे बंद हो जाएं। मुमकिन है मेरे भाइयों, हमारी बदअमालियों की वजह से कभी अल्लाह हमें ऐसी सजाएं देता है, ऐसी सजाएं देता है। आज दरवाजे खुले हैं, आज हम अल्लाह के सामने रो सकते हैं, आज हम अल्लाह के सामने गिड़गिड़ा सकते हैं। अगर हमने अल्लाह के इस नेमत की कदर नहीं की तो हमें बाद में पछताना होगा। मेरे भाइयों, होश के नाखून लें, हालात को समझें, अल्लाह से अपने आप को जोड़ें, अल्लाह से अपने रिश्ते को मजबूत करें। यकीनन ये अल्लाह तबारक व तआला की पुकार है, ये वक्त की आवाज़ है। अगर हमने ऐसे वक्त में भी अल्लाह तबारक व तआला से अपने रिश्ते को मजबूत नहीं किया तो ये हमारी बदनसीबी होगी, ये हमारी हिरमा नसीबी होगी। अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला यबसुतु यदहु बिललैल लियतूबा मुसीउन नहार, अल्लाह ताला हर रात में अपना हाथ फैलाता है। क्यों फैलाता है? लियतूबा मुसीउन नहार, दिन में गुनाह करने वाला तौबा कर ले। हर रात, रात को अल्लाह हाथ फैलाता है ताकि गुनाह करने वाला दिन में, रात में तौबा कर ले, अल्लाह उसको माफ़ कर दे। वयबसुतु यदहु बिन्नहार, और रात में भी अपने हाथ को फैलाता है, ले यतूब मुसीउल लैल, ताकि रात में गुनाह करने वाला दिन में तौबा कर ले। हत्ता तत्लु अश्शम्सु मिन मग़रिबिहा, यहाँ तक कि सूरज पूरब के बजाय पश्चिम से निकल जाए। हर रोज़ अल्लाह हाथ फैलाता है, अल्लाह हाथ फैलाए और हम ना लें, अल्लाह दे और हम ना लें। अल्लाह माफ़ करने के लिए तैयार है, हम माफ़ी ना मांगें। हम तो माइल बकरम हैं, कोई साहिल ही नहीं। मेरे भाइयों, कितनी बड़ी बदनसीबी होगी। अल्लाह सुबह को और शाम को, दिन में रात में अपने हाथ फैलाता है। अल्लाह के बंदे आएं, अल्लाह से माफ़ी मांगें, अल्लाह से तौबा करें, यकीनन अल्लाह माफ़ करेगा। लेकिन हमारा गुरूर, हमारा तकब्बुर, हमारा घमंड, दुनिया की मोहब्बत, माल की मोहब्बत, हम इस कदर पड़े हुए हैं कि रब के दरबार में आना नहीं चाहते, रब के सामने हाथ फैलाना नहीं चाहते, रब से हम माफ़ी मांगना नहीं चाहते। यकीनन ये हमारे दिलों की सख्ती है और ये सख्ती हमको ले डूबेगी। मेरे भाइयों,
کبھی بھی اللہ کی رحمت سے نا امید نہیں ہونا چاہیے۔ یقیناً ہماری اس مسجد میں، اس مجلس میں بہت سارے لوگ ہوں گے جنہوں نے بہت گناہ کیے ہوں گے، اللہ سے بہت دور جا چکے ہوں گے، یقیناً انہیں نا امید نہیں ہونا چاہیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مشہور حدیث، بڑی پیاری حدیث ہے، اللہ بہت خوش ہوتا ہے اس شخص سے جو دور تو چلا گیا تھا لیکن پھر واپس آ جاتا ہے۔ آپ کا کوئی بیٹا، آپ کا کوئی عزیز، آپ کا کوئی محبوب آپ سے کھو جائے اور ایک مدت کے بعد پھر آپ سے مل جائے، آپ کو کتنی خوشی ہوگی۔ اللہ کے بندے اللہ کو ناراض کر کے گناہوں میں ڈوبے ہوئے رب سے دور ہو جاتے ہیں، اللہ کو ناراض کر دیتے ہیں، لیکن اللہ انہیں توفیق دیتا ہے، پھر وہ اللہ کی طرف آتے ہیں، پھر وہ پلٹتے ہیں، اللہ بہت خوش ہوتا ہے، بہت خوش ہوتا ہے۔ میرے بھائیوں، موقع ہے اللہ کی طرف پلٹنے کا، موقع ہے اللہ کی طرف آنے کا۔ لوٹ آؤ، لوٹ آؤ، لوٹ آؤ، اللہ معاف کرے گا، اللہ معاف کرے گا، اللہ تعالیٰ زندگی بہتر بنا دے گا۔ پیارے نبی کی پیاری حدیث کہتے ہیں، اللہ کی قسم، اللہ اس شخص سے زیادہ خوش ہوتا ہے، ایک شخص اپنے سامان کو لے کر کے اپنی سواری پر صحرا میں گیا، اچانک اس کی سواری غائب ہو گئی، صحرا ہے، بیابان ہے، اس کی سواری غائب ہو گئی، پورا سامان اسی سواری پر تھا، اب کیا کرے، کھانے کے لیے کھانا نہیں، پینے کے لیے پانی نہیں، صحرا میں کوئی اس کی آواز سننے والا نہیں، صحرا میں کوئی اس کی مدد کرنے والا نہیں۔ اب وہ ڈھونڈتا ہے اپنی سواری کو، سواری نہیں ملتی ہے، غائب ہو گیا ہے، اب کیا کریں، پریشان ہو کر کے، تھک ہار کر کے بیٹھ جاتا ہے۔ اسے امید ہو جاتی ہے کہ اب وہ زندہ نہیں رہے گا، صحرا میں کوئی مدد کرنے والا نہیں ہے، سو جاتا ہے، نیند لگتی ہے، اس کے بعد آنکھ کھلتی ہے، دیکھتا ہے اس کی سواری اس کے سامنے کھڑی ہے، اللہ اکبر، اس کی سواری اس کے سامنے کھڑی ہے، اور کوئی بھی چیز غائب نہیں ہے، کھانا سواری پر ہے، پانی سواری پر ہے، جو سامان تھا سواری پر ہے، کتنا خوش ہوتا ہے۔ ہمارے نبی کے الفاظ ہیں، اتنا خوش ہوتا ہے کہ پاگل ہو جاتا ہے، کہتا ہے، اے اللہ تو میرا بندہ ہے، میں تیرا رب ہوں، اے اللہ تو میرا بندہ ہے، میں تیرا رب ہوں۔ اسی کو کہتے ہیں خوشی میں پاگل ہو جانا۔ اللہ کو بہت پسند ہے وہ انسان جو اپنی سواری کھونے کے بعد صحرا اور بیابان میں اپنی سواری کو دوبارہ پایا، کتنی خوشی ہوئی، اس سے زیادہ خوشی اللہ کو ہوتی ہے جب اللہ کا بندہ اللہ سے دور ہو کر کے پھر اللہ سے قریب ہو جاتا ہے، پھر اللہ کے پاس آ جاتا ہے۔ میرے بھائیوں، لوٹاؤ اللہ کی طرف، لوٹاؤ اللہ کی طرف، اللہ کی رحمتیں بلا رہی ہیں، اللہ کی برکتیں بلا رہی ہیں۔ ہم جانتے ہیں رمضان ہونے کے بعد آپ اپنے کاروبار میں مصروف ہو جائیں گے، مسجدوں کو چھوڑ دیں گے، نہیں میرے بھائیو، توبہ کر لو، توبہ کر لو، چار دن کی زندگی ہے، چار دن کی زندگی ہے، مسجدوں سے دور ہو کر کے ہماری کون سی زندگی۔ مسجدیں یہ ایمان کا پاور ہاؤس ہیں، یہاں سے ہمارا کنیکشن رہتا ہے تو ہمارا دل ایمان کے نور سے منور رہتا ہے۔ اگر ہم نے مسجدوں کو چھوڑ دیا، ہمارا دل مردہ ہو جائے گا۔ بہت سارے لوگوں کو دیکھا جاتا ہے رمضان میں مسجد اپنے وسعتوں کے باوجود تنگ ہو جاتی، لیکن رمضان کے علاوہ یہی مسجد اپنی وسعتوں کے مناظر پیش کرتی ہے، بہت سارے لوگ مسجدوں میں حاضر نہیں ہوتے اور یہ مسجدیں ویران ہو جاتی ہیں۔ اللہ کے واسطے ان گھروں کو ویران نہ کریں، اللہ کے واسطے ان گھروں کو ویران نہ کریں۔ رمضان میں جو ہم نے محنتیں کی ہیں اس کو رائیگاں نہ کریں۔ جس طریقے سے رمضان میں ایک مہینے ہم نے اللہ کو راضی کرنے کے لیے رات دن کوششیں کی ہیں، رمضان کے بعد یہ کوشش ہماری جاری رہے، یہ جاری رہے، یہاں سے توبہ کر کے اٹھائیں، یہاں سے ارادہ کر کے اٹھائیں، ہم اپنی محنتوں کو اور اپنی عبادتوں کو ضائع نہ کریں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور واقعہ بیان کیا۔ بہت سارے لوگ سمجھتے ہیں ہم گناہ بہت زیادہ کر لیے ہیں، اللہ گناہوں کو معاف نہیں کرے گا۔ مشہور حدیث ہے، سب جانتے ہیں، ایک آدمی نے 99 آدمی کا قتل کیا تھا، کتنے، 100، ایک کم 100، 99 آدمی، 99 آدمیوں کا قتل کرنا معمولی بات ہے، لیکن اس کے دل میں اللہ کا خوف ہے، اللہ کا ڈر ہے۔ کسی سے مسئلہ پوچھنے گیا، مجھ سے 99 قتل ہو گئے ہیں، کیا اللہ مجھے معاف کرے گا؟ کوئی جاہل مفتی تھا، اس نے کہہ دیا 99 آدمیوں کو قتل کیا ہے،
अब तुझे क्या मान, जैसे हम लोग कहते हैं 70 चूहा खा के बिल्ली हज को चली, 99 आदमियों को कत्ल किया है, तुझे कौन माफ करेगा। इसको गुस्सा आया, उसको भी मार दिया, 100 पूरे कर दिए, लेकिन फिर भी अल्लाह का खौफ दिल में है, अल्लाह का डर दिल में है। कुछ दिनों के बाद फिर दूसरे से मसला पूछा, कहा ऐसा ऐसा मामला है, 99+1 100 मैंने कत्ल कर दिए। कहा कौन है जो तेरी दुआ में रुकावट बन सकता है, अल्लाह से मांगो, अल्लाह से तौबा करो। अल्लाह के नबी सल्लम फरमाते हैं अल्लाह ने उसकी तौबा को कबूल किया, उसकी तौबा को कबूल किया। रास्ते में जा रहा था, उसका इंतकाल हो गया, पूरी हदीस आपको मालूम है। 100 आदमियों के कत्ल करने वाले को अल्लाह माफ़ कर सकता है, हमें और आपको नहीं माफ़ करेगा। हमें से कोई इतना गिरा तो नहीं है कि 100 आदमियों को कत्ल किया होगा, हम तो नहीं जानते हैं कि हम में से कोई इतना बिगड़ा हुआ होगा। छोटी मोटी गलतियां होती हैं, अल्लाह से माफ़ी मांगो। 100 आदमियों के कातिल को अल्लाह माफ़ कर सकता है, हमें नहीं माफ़ करेगा, यकीनन करेगा, यकीनन करेगा। आओ अल्लाह की तरफ, लौट आओ अल्लाह की तरफ। अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों को माफ़ करता है, अल्लाह ताला चाहता है कि उसके बंदे उसके सामने आजिज़ी और इनकसारी करें, अल्लाह चाहता है कि उसके बंदे उसके सामने रोएं, उसके सामने अपने आँखों से आंसू बहाएं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तुम अल्लाह से मांगो तो रोया करो। अल्लाहु अकबर, हमें रोने की तौफीक नहीं होती। हमारे नबी ने फरमाया अल्लाह से मांगो तो रोया करो। जिस तरीके से बच्चा अपने बाप के सामने जिद करके रो करके अपनी बात मनवा लेता है, तुम सब अल्लाह के बंदे हो, रो करके अल्लाह से अपनी बात मनवा लो। अल्लाहु अकबर, अल्लाह हम सबको रोने का सलीका सिखाए। हमारा रोना अल्लाह को पसंद है, हमारा रोना अल्लाह को पसंद है। हमारे नबी ने यह भी फरमाया अगर तुम रो नहीं पाते हो, रोने की जैसी सूरत बना लो। अल्लाह, अल्लाह कितना पसंद करता है। अल्लाह का आजिज बंदा जब अल्लाह के सामने रोता है, गिड़गिड़ाता है, अल्लाह को बहुत पसंद आता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर तुम अपने गुनाहों से तौबा नहीं करोगे, अगर तुम अपने गुनाहों की माफ़ी नहीं मांगोगे, अल्लाह तबारक व तआला तुमको ख़त्म कर देगा और ऐसे लोगों को पैदा करेगा जो तौबा करेंगे, अल्लाह से माफ़ी मांगेंगे। बाज़ लोगों ने इस हदीस का मफहूम नहीं समझा, वो ये समझे कि अल्लाह तबारक व तआला गुनाहों को पसंद करता है और गुनाहों से माफ़ी मांगने वालों को पसंद करता है। नहीं मेरे भाइयों, गुनाह इंसान की फितरत है, गुनाह हमारी और आपकी फितरत है। दुनिया में कोई इंसान आज तक पैदा ही नहीं हुआ जो ये कहे कि हम गुनाह नहीं करते। कोई पैदा हुआ है, आदम से भी गुनाह हुआ, नूह से भी गुनाह हुआ, इब्राहिम से भी हुआ, हमारे नबी से भी हुआ, हर नबी से गुनाह हुआ। कुल्लु बनी आदम खत्ताओ वो खैरु खत्ताइन अत्तवाबून, इब्ने आदम से गुनाह होगा। अल्लाह ताला तौबा करने वालों को पसंद करता है। अल्लाह के नबी ने फरमाया अगर तुम गुनाह नहीं करोगे, तौबा नहीं करोगे, अल्लाह तुमको ख़त्म कर देगा, दूसरी मखलूक पैदा करेगा जो गुनाह के बाद तौबा करेंगे। मतलब ये नहीं कि अल्लाह को गुनाह पसंद है, गुनाह इंसान की फितरत है। हम गुनाहों से तौबा नहीं करते हैं, अल्लाह ऐसे लोगों को पसंद करेगा जो गुनाहों से तौबा करेंगे। हमारा हाल ये है कि हमको अपने गुनाह का एहसास भी नहीं होता। हम बड़े बड़े गुनाह करते हैं लेकिन हम सोचते हैं कि हम गुनाह नहीं करते। हम बड़े बड़े गुनाह करके अपने आप को बेफिक्र समझते हैं, हम समझते हैं कि हम गुनाह नहीं करते। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में ऐसे लोग थे जिन्होंने नबी के पास पहुंच करके अपने गुनाहों को याद करके आपसे पाक करने की अपील की। एक सहाबी हैं हज़रत माईस असलमी हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गए, कहा तहिर नहीं या रसूलल्लाह, अल्लाह के रसूल मुझे पाक कर दीजिए। एक बार कहा, दो बार कहा, तीन बार कहा, अल्लाह के नबी ने नज़रअंदाज किया। मसला क्या था, आप चाहते थे जाओ तौबा कर लो अल्लाह माफ़ करेगा, लेकिन नबी कह नहीं सकते थे। तीन मरतबा उन्होंने कहा तहिर नहीं या रसूलल्लाह, तहिर नहीं या रसूलल्लाह, अरे अल्लाह के रसूल मुझे पाक कर दीजिए। अल्लाह के रसूल ने कहा मामला क्या है, कहा अल्लाह के रसूल मैंने जिना कर लिया है। अल्लाह, मैंने जिना कर लिया। सहाबी रसूल हैं, फिक्र कैसी है देखिए, अल्लाह के रसूल मुझे पाक कर दी। इस्लामी कानून के तहत अगर शादीशुदा मर्द या औरत है, उसने जिना किया, तो इस्लामी कानून के तहत उसको रजम किया जाएगा,
पत्थर से मार मार कर हलाक किया जाएगा। बार बार कहने के बाद अल्लाह के नबी ने पूछा, माइस को देखो कहीं इन्होंने शराब तो नहीं पी ली है। एक सहाबी ने उनके मुंह को सूंघा, कहा अल्लाह के रसूल इन्होंने शराब नहीं पी है। फिर अल्लाह के रसूल ने हुक्म दिया कि इनको रजम किया जाए, उनको रजम कर दिया गया। मेरे भाइयों, हज़रत माइस असलमी को मालूम है मेरी सजा मौत है, लेकिन फिर भी उन्होंने मौत को पसंद किया। क्यों? अल्लाह से माफ़ी चाहते थे। माइस असलमी को रजम कर दिया गया। सहाबा ने कहा कितना कैसा आदमी है, अल्लाह ने छुपाया था, ये पहुंच करके अपने आप को हिलाकत में डाला। अल्लाह के नबी ने कहा नहीं, ऐसी बात नहीं है, इस्तग़फिरु लिअख़ीकुम, अपने भाई के लिए तुम मग़फ़रत तलब करो। फिर अल्लाह के नबी ने बताया, अल्लाह की कसम, अल्लाह की कसम, माइस ने ऐसी तौबा की है कि इनके तौबा को अगर एक गिरोह में तकसीम कर दिया जाए तो उस गिरोह की बख्शिश हो जाएगी। ऐसी तौबा की एक खातून, ये तो मर्द का वाकया है, एक खातून भी है हामिदिया, अल्लाह के नबी के पास आई। कहा अल्लाह के रसूल मुझे भी पाक कर दीजिए। कहा क्या मामला है? कहा मैंने जिना कर लिया है, मैं हमल से हूँ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके घर वालों को बुलाया, कहा इनके साथ अच्छा सलूक करो, मुजरिम है, जुर्म साबित हो गया है, लेकिन नबी ने अच्छा सलूक करने का हुक्म दिया। आज जुर्म साबित नहीं होता है, थर्ड डिग्री का इस्तेमाल होता है। इंसानियत सोज हरकतें होती, हमारे नबी ने जुर्म साबित होने के बाद, मुजरिम होने के बावजूद भी उनके घर वालों से कहा इनके साथ अच्छा सलूक करो, बच्चा पैदा होने के बाद मेरे पास आना। 9 महीना इंतज़ार किया, बच्चा पैदा हुआ, फिर अल्लाह के नबी के पास आई। अल्लाह के नबी ने वो बच्चा एक दूसरे के हवाले कर दिया, उन्होंने उसकी किफालत ली। अल्लाह के रसूल के हुक्म से उस औरत को रजम कर दिया गया, मार दिया गया, पत्थर बरसा दिए गए। हमारे नबी ने उस औरत की नमाज जनाजा पढ़ी। अल्लाह अकबर। आज हम किसी बदकार की नमाज जनाजा पढ़ लें लोग फतवा ठोकते हैं। हमारे नबी ने जिनाकार औरत जिस पर हद जारी किया गया है उसकी नमाज जनाजा पढ़ी। हज़रत उमर ने आपका हाथ पकड़ लिया, कहा अल्लाह के रसूल आप क्या कर रहे हैं, इस औरत की जनाजा पढ़ रहे हैं जिसने जिना किया है। अल्लाह के नबी ने फरमाया, अल्लाह की कसम ऐ उमर, इसने ऐसी तौबा की है, इसने ऐसी तौबा की है, इसकी तौबा को मदीने के 70 आदमियों में तकसीम कर दी जाए तो सब जन्नत में चले जाएंगे। मेरे भाइयों, कोई जनाकार मर्द हो, कोई जनाकार औरत हो, आज हमारे यहाँ इस्लामी कानून नहीं है, कोई इस्लामी कानून नहीं है, अपने कानून को अपने हाथ में लेने की कोशिश न करें। यहाँ कोई मर्द कोई औरत अगर ऐसे हैं, कोई खातून ऐसी हैं, कोई मर्द ऐसा है जिससे जिना का काम हुआ है, अभी तौबा कर लो, अभी तौबा कर लो, यकीनन अल्लाह माफ़ करेगा, यकीनन अल्लाह माफ़ करेगा। अल्लाह बड़े बड़े गुनाहों को माफ़ कर देता है, शर्त यह है कि हम तौबा करें। हमारे बहुत सारे भाई गुनाहों में डूबे हुए हैं, अगर हमने तौबा कर ली यकीनन अल्लाह ताला हमारी तौबा को कबूल करेगा। इसी तरीके से तौबा के कुछ शराइत हैं, उन शराइत के साथ हमें तौबा करना। सबसे पहली शर्त यह है कि हम इखलास के साथ तौबा करें, दिखाने के लिए नहीं, दिखाने के लिए रो रहे हैं तौबा कर, नहीं, ये दिखावा अल्लाह को पसंद नहीं। सच्चे दिल से तौबा करो, इखलास के साथ तौबा करो, हर वो काम जो अल्लाह की रज़ा के लिए किया जाए, इखलास के साथ किया जाए, अल्लाह उसको कबूल करता है। तौबा में इखलास शर्त है। अगर हमने कोई गलती की है, गुनाह किया है, तो हमें शर्मिंदगी हो, हमें शर्मिंदगी का एहसास हो, निदामत हो, अय अल्लाह मुझसे ये गलती हो गई, अय अल्लाह मैंने ये गलती कर ली, अय अल्लाह तू माफ़ करने वाला है, अय अल्लाह तू माफ़ कर दे। अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन तुहिब्बुल अफ़्वा फ़ाफ़ु अन्नी, हम पढ़ते हैं ना, अय अल्लाह तू माफ़ करने वाला है, माफ़ी को पसंद करता, अल्लाह माफ़ कर दे। अय अल्लाह मुझसे गलती हो गई, मैंने फला गलती कर ली, नहीं मालूम था, अय अल्लाह तेरे हुजूर तौबा करता हूँ, यकीनन अल्लाह माफ़ करेगा। सच्चे दिल से तौबा करो, अपने गुनाहों पर निदामत और शर्मिंदगी का इजहार करो। और इसी तरीके से तीसरी शर्त यह है कि आइंदा वो गुनाह न करें, आइंदा वो गुनाह न करें। बास लोगों की आदत होती है, रात में चोरी करते हैं और सुबह तौबा करते हैं, रात में शराब पीते हैं सुबह तौबा, ऐसा नहीं। गुनाहों पर मुदाउमत, गलतियों पर मुदाउमत अल्लाह को पसंद नहीं। जब भी तौबा करें ये इरादा करें कि ये गलती आइंदा नहीं करें, हो गई अल्लाह माफ़ करेगा। इसी तरीके से एक शर्त ये भी है कि
कि अगर हमने किसी का हक दबाया तो सिर्फ तौबा करने से माफ़ नहीं होगा। भाई का हक दबा लिया, बहन का हक दबा लिया, पड़ोसी का हक दबा लिया। मैं अक्सर कहा करता हूँ, हक एक रुपया भी हो, एक बिस्किट भी हो, हक हक होता है। अगर हमारा आपने एक रुपया ले लिया, हमारा हक था आपने ले लिया है, अल्लाह की कसम तौबा करेंगे, अल्लाह माफ़ नहीं करेगा। वो एक रुपया हमारा वापस कीजिए। अल्लाह हक को माफ़ नहीं करता है। तौबा के लिए ज़रूरी है कि अगर दूसरों का हक हमने दबाया है तो वो हक हम उसको वापस करें। आज बहुत सारे लोग भाई का हक दबा के, बहन का हक दबा के, पड़ोसी का हक दबा करके, दाढ़ी रख के, टोपी लगा करके अल्लाह से रोते हैं। अरे रोने से नहीं, उसका हक अदा करो तब तौबा कबूल होगी। अल्लाह दूसरों के हकूक़ को माफ़ नहीं करता है, ये बात याद रखें। लोगों के हकूक़ अदा करें। इसी तरीके से तौबा का दरवाज़ा बंद होने से पहले तौबा कर लें, कबल इसके कि दरवाज़ा बंद हो जाए। और दरवाज़ा कब बंद होगा, इसकी दो शर्तें हैं। क़यामत के करीब, जब सूरज पूरब के बजाय पश्चिम से निकलेगा, जब पश्चिम से सूरज निकलेगा तो तौबा का दरवाज़ा बंद हो जाएगा। अल्लाह हमें उस वक्त से महफूज रखे। लेकिन हमारे लिए तौबा का दरवाज़ा कब बंद होगा? हमारे लिए तौबा का दरवाज़ा उस वक्त बंद होगा जब ज़िंदगी की आखिरी हिचकी ले रहा हो, जब दुनिया हमारे निगाहों के सामने अब ओझल हो गई, फरिश्ते दिखाई दे रहे हैं, मौत का मंजर हमारे सामने। आज लोग ज़िंदगी भर गुनाह करते रहते हैं और आखिरी वक्त में जब फरिश्ता रूह कब्ज़ करने के लिए आता है तब उस वक्त तौबा करते हैं। नहीं मेरे भाइयों, वो वक्त आने से पहले तौबा कर लो, वो वक्त आने से पहले तौबा कर लो। आखिरी वक्त जब इंसान फरिश्तों को देख लेता है, मौत का मंजर उसके सामने होता है, उस वक्त तौबा करोगे तौबा कबूल नहीं होगा। अल्लाह ताला ने फिरौन का वाकया बयान किया। इतना बड़ा जालिम जाबिर बादशाह, जिंदगी भर बनी इसराइल पर जुल्म किया, जिंदगी भर बनी इसराइल को कत्ल करवाया, लेकिन जब मौत को अपनी निगाहों के सामने देखा, जब दरिया में डूब रहा था, फिरौन ने भी क्या कहा, मूसा और हारून के रब पर ईमान लाता हूँ। अल्लाह गौर करो, अल्लाह ने कुरान में बयान किया। ये हमारी अपनी बात नहीं है मेरे भाइयों, जो भी बात है या तो कुरान से है या तो हदीस से है। आखिरी वक्त में जब डूबने लगा, फिरौन भी अल्लाह को पुकारा, अरे अल्लाह मैं तेरे ऊपर ईमान ला रहा हूँ, जिंदगी भर बनी इसराइल पर जुल्म करने वाला, आखिरी वक्त में जब मौत का मंजर था, मौत के फरिश्ते को देखा, अल्लाह ताला ने उसकी तौबा को कबूल नहीं किया। कहीं ऐसा ना हो हम इंतज़ार में मौत के वक्त हो जाए, मौत के करीब पहुंच जाएं और हम तौबा करें लेकिन अल्लाह हमारी तौबा कबूल ना करें। ऐ अल्लाह हम सब के तौबा को कबूल फरमा ले, ऐ अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा दे, ऐ अल्लाह हमारी नेकियों को कबूल फरमा ले, ऐ अल्लाह हमारी ख़ताओं को माफ़ फरमा दे, ऐ अल्लाह हमारी ज़िंदगी में बार बार माह रमज़ान को भेज करके हमें सआदतमंदी नसीब फरमा, ऐ अल्लाह हमारे क़याम को, हमारे सियाम को कबूल फरमा ले, ऐ अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ कर दे, ऐ अल्लाह हमें मांगने का सलीका नहीं, हम टूटी फूटी आवाज़ में मांग रहे हैं। ऐ अल्लाह यकीनन तू दुआओं को कबूल करने वाला, यकीनन तू माफ़ करने वाला है। ऐ अल्लाह हम सबको माफ़ फरमा दे। ऐ अल्लाह रमज़ान की चंद घड़ियाँ बाकी रह गई हैं, हमें तौबा करने की तौफीक दे दे मौला। ऐ अल्लाह हमें गुनाहों पर निदामत और शर्मिंदगी का एहसास करने की तौफीक दे दे मौला। ऐ अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ कर दे मौला। ऐ अल्लाह हमारी ज़िंदगी में हमने बहुत गुनाह किए हैं, कुछ हमें याद हैं कुछ नहीं याद हैं। ऐ अल्लाह जो याद हैं उनको भी माफ़ कर दे, जो नहीं याद है उनको भी माफ़ कर दे। ऐ अल्लाह तू बख्शने वाला है, तू रहम करने वाला है। ऐ अल्लाह हम तेरे सिवा किसी और के सामने हाथ नहीं फैलाते। ऐ अल्लाह तू हम सबको माफ़ कर दे मौला। ऐ अल्लाह तू अपना मोहताज बना मौला। ऐ अल्लाह तेरे मोहताजों का मोहताज न बना मौला। ऐ अल्लाह हम सबको तौहीद पर इस्तिकामत नसीब फरमा मौला। ऐ अल्लाह शिर्क की गलाजतों से हम सब की हिफाजत फरमा मौला। ऐ अल्लाह हमारे भाई हमारी बहनें जो भी गुनाह में डूबी हुई हैं, छोटे बड़े गुनाह, ऐ अल्लाह हम सबको तौबा की तौफीक दे दे मौला। ऐ अल्लाह सिर्फ तौफीक नहीं, हमारी तौबा को कबूल भी फरमा ले मौला। ऐ अल्लाह अगर हमें तौफीक मिल गई, हमने तौबा किया लेकिन तेरे दरबार में कबूल नहीं हुई, तो हमारी तौबा का क्या फ़ायदा।
اے اللہ ہمارے توبہ کو قبول فرما، اے اللہ ہمارے آنسوؤں کی لاج رکھ لے مولا، اے اللہ ہم بہت گنہگار ہیں، اے اللہ ہم تیرے سامنے ہاتھ اٹھانے کے لائق نہیں ہیں، ہمارے ہاتھ ہمارے چہرے گناہوں میں لت پت ہیں مولا، اے اللہ ہمیں اپنے گناہوں کا احساس ہے مولا، لیکن پھر بھی ہم تیری رحمت سے نا امید نہیں ہے مولا، اے اللہ ہمیں امید ہے تو ہمارے گناہوں کو معاف کرے گا مولا، اے اللہ اب تک جو ہم نے گناہ کیے ہیں ہمارے تمام گناہوں کو معاف کر دے مولا، اے اللہ بقیہ زندگی میں ہمیں گناہوں سے بچنے کی توفیق دے دے مولا، اے اللہ ہماری جو بھی زندگی کے ایام باقی ہیں اے اللہ اس میں خیر و برکت نازل کر دے مولا، اے اللہ شیطانی ہتھ کنڈوں سے ہماری حفاظت فرما مولا، اے اللہ تیرے دشمنوں کے شر سے ہماری حفاظت فرما مولا، اے اللہ ہمارے اس شہر کو امن کا شہر بنا دے مولا، اے اللہ ہمارے اس ملک کو امن کا ملک بنا دے مولا، اے اللہ ہمارے بہت سارے ساتھی ناجائز طور پر ظلمن قید و بند کی سزائیں جھیل رہے ہیں، انہوں نے کوئی غلطیاں نہیں کی ہیں، اے اللہ تو ان کی رہائی کی کوئی سبیل پیدا کر دے مولا، اے اللہ ہم میں سے بہت سارے لوگ بیمار ہیں پریشان ہیں، ہر چھوٹی بڑی بیماری کو تو دور فرما دے مولا، اے اللہ ان بیماریوں سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے مولا، اے اللہ جو قرض میں ڈوبے ہوئے ہیں جو قرض سے پریشان ہیں اے اللہ ان کے قرض کو ختم کرنے کی کوئی سبیل پیدا کر دے مولا، اے اللہ ہمارے باپ اے اللہ ہم سب کے ماں باپ کو جنت نصیب فرما، اے اللہ ہمارے مرحومین کو معاف فرما، اے اللہ ہمارے مرحومین کو معاف فرما دے مولا، اے اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما دے مولا، اے اللہ ہماری زندگی کو بہتر بنا دے مولا، اے اللہ ہماری توبہ کو قبول فرما دے مولا، اے اللہ ہم بہت گنہگار ہیں، اے اللہ ہمارے گناہوں کو شمار نہیں کر سکتے ہیں مولا، اے اللہ تیری رحمت ہمارے گناہوں سے کہیں زیادہ ہے مولا، اے اللہ تو ہم سب کے اوپر اپنی رحمت نازل فرما مولا، اے اللہ ہمارے کاروبار میں برکت عطا فرما، اے اللہ مسلسل 2 سال کی پریشانیوں سے ہمارے بہت سارے بھائی کاروبار سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں، اے اللہ تو ان کو پھر سے کھڑے کر دے، اے اللہ ان کے کاروبار میں برکت دے دے مولا، اے اللہ ہماری دکانوں میں ہمارے مکانوں میں ہماری آفسوں میں ہماری کمپنیوں اور کارخانوں میں ہماری زندگیوں میں ہمارے گھروں میں اے اللہ برکت نازل فرما مولا، اے اللہ ہماری بہو بیٹیوں کو پردہ کرنے کی توفیق دے دے مولا، اے اللہ عید کا دن قریب آ گیا ہے، امن اور سلامتی کے ساتھ ہم کو عید کرنے کی توفیق دے مولا، اے اللہ شریروں کے شرارت سے ہماری حفاظت فرما مولا، اے اللہ ہمارے بہت سارے دشمن ہمیں تباہ و برباد کرنا چاہتے ہیں ہمیں مٹانا چاہتے ہیں، اے اللہ ہمارے ان دشمنوں سے ہماری حفاظت فرما لے مولا، اے اللہ حاسدین کے حسد سے ہماری حفاظت فرما مولا، اے اللہ ہمارے ملک کو ترقی دے دے مولا، اے اللہ ملت اسلامیہ کی حفاظت فرما مولا، اے اللہ جب تک دنیا میں رکھ اسلام پر قائم رکھ مولا، اے اللہ جب دنیا سے بلا جب ہمارا خاتمہ ہو ایمان بالخیر پر ہو مولا، ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم وتب علینا انکا انت التواب الرحیم برحمتک یا ارحم الراحمین۔